ये सब क्या है? कुछ ऐसा ही फील होता है दूसरों को हर रात तुम्हारे खराटे या स्नोरिंग की वजह से। ये नाइटमेयर है तुम्हारे पार्टनर के लिए। मुझे लगा था कि ये थोड़े लाउड हैं, पर मुझे नहीं पता था ये इतने ज्यादा भयंकर हैं। मैं कोशिश तो करता हूँ कंट्रोल करने की, पर होता नहीं है। इसका एक सोल्यूशन है, Weatherby snoring drops. Don't let your snoring ruin your relationship. Get the peaceful rest you deserve with our snoring drops. इट्स अमेजिंग।